1 चम्मच अदरक का रस लें, 1 चम्मच शहद लें, दोनों को मिलाकर सुबह शाम चाट लें। इतना बड़ा फायदा करता है। खांसी में गला बैठ रहा हो उसमें 1 चम्मच अदरक का रस, 1 चम्मच उसमें शहद डाल लें, दोनों को उंगली से मिलाएं, फिर इसको चम्मच से चाटें। अब ऊपर से पानी नहीं पिएं, बिना पानी पिए रुक जाइए और फिर ये खांसी को लाठियां मार दी गई, ये समझ लो खत्म, रहेगी ही नहीं। इतना बड़ा फार्मूला, इतना बड़ा सुंदर फार्मूला है। आज मैंने बड़ी अद्भुत बात कही है आपके बीच। शरीर और जीव दोनों आपस में मिलते हैं, उसे ही जीवन कहते हैं। और शरीर में से जीव निकल जाता है, उसी को मृत्यु कहते हैं। बढ़िया जीवन जीने के लिए, लंबी उम्र के लिए अपने स्वास्थ्य के साथ किसी भी प्रकार का कंप्रोमाइजन, समझौता मत कीजिए। तो सबसे पहले तो शरीर स्वास्थ्य बढ़िया रहे, इसके ऊपर जोर दिया गया। तो 1 चम्मच अदरक में 1 चम्मच रस, वो शहद, दोनों को मिला करके चाटें और स्वस्थ हो जाएं, खांसी नहीं रहेगी। और सुन लीजिए, 1 चम्मच पान के रस में 1 चम्मच शहद, पान का रस निकाल लें, उसको पान का पत्ता उसमें डाल लें, मिक्सी विक्सी में पान के पत्ते में से रस निकलेगा। ये बड़ा जबरदस्त अद्भुत उपाय है। पान के पत्तों का रस निकालकर उसमें 1 चम्मच शहद डालकर दोनों को मिलाकर उसको पीने से खांसी, ये ऐसा उपाय है कि इससे द्वारा खांसी होती ही नहीं। पान के रस में जितना पान का रस हो उतना ही उसमें शहद, ये चीनी वाला शहद नहीं, बढ़िया देसी मिल जाए। शहद और घी जितना पुराना होता है उतना फायदेमंद ज्यादा होता है। ऐसा बताते हैं कि यदि किसी व्यक्ति को मूर्छा आ गई हो, बेहोश हो गया हो, सन्नपात हो गया हो, 12 वर्ष पुराना देसी घी उसकी नाक में डाल दो, वो खड़ा हो जाएगा। 12 साल पुराना घी, देसी घी गैया का मिल जाए फिर तो बात ही अलग है। तो ये बड़े घरेलू उपाय हैं। पान के पत्ते में से रस निकालें, जितना रस है उतना ही शहद डालें, दोनों को मिला करके पी लें, चाट लें और खांसी हमेशा हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगी।